अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है सस्पेंशन के बारे में। अगर आप लोगों ने पूरा गाड़ी का सस्पेंशन चेंज कर दिया, उसके बावजूद भी अगर आपका गाड़ी का यानी मतलब साउंड वैसे का वैसा ही है, तो चलते हैं आपको दिखाते हैं किस चीज़ का साउंड हो सकता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, सबसे पहले लिंक आपने चेक करना है, उसके बाद ये डी रबड़ होता है। अगर ये आप लोगों का गाड़ी का ख़राब है तो ऐसे साउंड आएगा जैसे सस्पेंशन पूरा ख़राब है। तो सबसे पहले आप एंड चेक करें, रक एंड और लिंक और ये डी बुश, तो इंशाल्लाह आपका गाड़ी का जो मसला है वो सॉल्व हो जाएगा। तो यही थी आज की वीडियो हमारी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। वस्सलाम।